हेलो गाइस, आप सोच रहे होंगे मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ। मैंने कॉमेडी छोड़ दी, माँ बाप ने मेरे को निकाल दिया। आज से मैं भी मोबाइल के अनबॉक्सिंग करूंगा, रिव्यू करूंगा। और आज मैं आया हूँ अनबॉक्स करने वन प्लस का स्पेशल एडिशन। अभी तो एवेंजर्स ये असली है? नहीं मजाक मत करो यार, कसम से मजा आएगा रे। मैं फिर से रिपीट करूंगा, मैं यहाँ पे अनबॉक्स करने आया OnePlus 6, OnePlus 6, OnePlus 6, OnePlus 6, OnePlus 6, एक बार OnePlus 6 एवेंजर्स एडिशन स्पेशल फोन। जैसा कि आप देख सकते हैं ये बॉक्स काला है, सॉरी जो ऑपोजिट लाइंस हो एग्जैक्टली पैरेलल है। OnePlus ने चारों तरफ 90 डिग्री एंगल्स ऑफर किए हैं। Isn't this amazing? बस ना अभी और करना सर, खोलना भी अनबॉक्स भी करना। We are going to unbox this और अनबॉक्स करने के लिए हमको इसे खोलना पड़ेगा और खोलने के लिए हमको चाहिए, लेट्स ओपन दिस। हैप्पी बर्थडे टू मी, फोन लेके घर जाऊंगा। हैप्पी बर्थडे टू मी। जैसा कि आप देख रहे हैं मैं इस फोन को खोल रहा हूं। अरे अरे नीचे अरे देखो, वन प्लस वालों ने मोटर लगाया है अंदर, ये देखो। वाओ, मास्टरपीस, ब्यूटीफुल ब्यूटीफुल, बहुत अच्छा फोन है, बहुत अच्छा फोन है। आज का खाना भी फ्री है, एक मिनट। ओह सॉरी, जबरदस्त फोन है, ब्यूटीफुल। तो आई विल नाउ पिक दिस फोन अप, आई विल कीप दिस फिंगर। वाओ, जस्ट लुक एट दिस ब्यूटी। इट्स अ स्पेशल एवेंजर्स एडिशन। आप लोगों को पता ही है मेरे को एवेंजर्स से कितना प्यार है। ऑल्सो जो इस फोन का होराइजन लाइन है उसका डिजाइन स्पेसिफिकली ऐसा किया गया है कि ये आपके हाथ से कभी फिसले ना। इसके साइड में है एक अलर्ट स्लाइडर, फोन के पीछे कार्बन ब्लैक फाइबर पैटर्न भी है, एंड यस नीचे एक बहुत ही कूल एवेंजर्स का गोल्ड लोगो भी है। ये जो गोल्ड है ना, क्या शो ऑफ है। मतलब सोचो आप जब फोन पे से बात कर रहे होगे और कोई आपको देख रहा होगा, आप शो ऑफ कर सकते हो ऐसा। हाँ थेरास, तेरा बाप बात कर रहा हो। इतना अच्छा फोन आपके बजट में आ जाएगा और आप किसके पीछे पड़े हो? किडनी के दुश्मन महंगे फोनों के पीछे। ये इसके लिए इतना पैसा? अरे नहीं चाहिए, अपने को वन प्लस चाहिए। देखो पैसा ना मेरे को अभी चाहिए, मतलब ऐसा खत्म है ना, मेरे को हाफ पैसा चाहिए। ओके गाइज, अभी हम बॉक्स खोल के देखेंगे इसमें और कौन सी एक्सेसरीज है। ये है डैश चार्जर, इससे आपका फोन आधे घंटे में चार्ज हो जाता है, समझे? मतलब तुम टट्टी करके आओगे, फोन फुल चार्ज। एक हैंड रिटन लेटर बाय टोनी स्टार्क। डियर आशीष, सिंगापुर में मिलके बहुत अच्छा लगा, थैंक यू। और एक एडवाइस देता हूँ, वन प्लस का ही फोन खरीदना, अपना जारविस भी इसी फोन में बैठा रहता है पूरा दिन। क्या बात है। ओके, यहाँ पे क्या है? ओ माई गॉड, जस्ट लुक एट दिस कवर। Isn't this amazing? सारे आयरन मैन और एवेंजर्स के फैंस के लिए दिस इज लाइक अ ट्रीट। What is this? This is, I guess this is a medal. ऐसे हर बॉक्स में एक मेडल है ऑफ वन कैरेक्टर फ्रॉम एवेंजर्स, सो यू कैन कलेक्ट इट। अब आते हैं इस फोन की परफॉर्मेंस पे। इस फोन में है न्यू स्नैपड्रैगन 845 प्रोसेसर, जिससे आपका फोन इतना तेज भागेगा, इसको देख के आपका मुंह फट जाएगा और बाकी फोन फट जाएंगे, जो कि हमेशा फटते रहते हैं। ऑल्सो इस फोन में है 8GB रैम, मतलब आपके जो भी एप्स आप खोल के भूल गए हो बंद करना, उसे खुला रहने दो, लावारिस रहने दो, आपका फोन कभी हैंग नहीं होगा। पैसा मैं देखो दबा के लेगा मेरे को, समझे? एंड इस फोन में है 256GB ऑफ स्पेस, और ये वाला जो फीचर है ये सिर्फ एवेंजर्स एडिशन के लिए है। इतना स्पेस पूरे खानदान को बैठा के लेके घूम सकते हो उसमें। इसके पीछे डुअल कैमरा है 16 और 20 मेगापिक्सल का, और इस रीजन की वजह से आपके पोर्ट्रेट फोटोज बहुत बढ़िया आते हैं। मैं आपको दिखाता हूँ। जादव इधर शक्ल सीधी कर, हंस थोड़ा और हंस, मैं तेरा फोटो खींचने वाला हूं। जैसा कि आप देख सकते हैं जादू का फोटो कितना अच्छा आया है। जो ब्यूटी जादू की शक्ल में थी भी नहीं, इस कैमरा ने उसमें घुसा दी। ओके गाइज, मैंने मस्ती तो बहुत कर ली, बट जेन्युइनली मैं आपको बताना चाहता हूँ, आई रियली लाइक दिस फोन। एंड खासकर ये जो लिमिटेड एडिशन इन्होंने एवेंजर्स का चालू किया है, एज अ फैन आई एम कंप्लीटली बोल्ड ओवर दिस फोन। ऑल्सो जो इन्होंने ये मेडल दिया है ना साथ में, दिस इज रियली नाइस। सो आप अगर मार्वल के फैन हो, सो यू शुड डेफिनेटली चेक आउट दिस फोन, इट्स रियली कूल। मैंने OnePlus 6 का अनबॉक्सिंग कर दिया एंड मुझे बहुत मजा आया, थैंक यू वेरी मच। फोन रख। ये लो रख दिया, अभी पैसा तो दो यार। 2000। सिर्फ 2000? अच्छा ठीक है, दो। अबे तू देगा। क्यों भाई? इतने गंदे जोक मारे हैं कि हर जोक पे पैसा काटा है तेरा। अभी 2000 हुआ है, दे जल्दी।
यार मेरे पास पैसा नहीं है यार। इधर दे। अरे यार बाकी 1500 दे। ओ कैमरामैन, पैसा आएगा तेरे पास? पैसा? अरे ओ, अरे पैसा दे रे। अरे मेरे को घर जाना है, खाली बक्सा लेके जाऊं। हेलो, मेरे पास आप लोगों के लिए गुड न्यूज है। मैं देने वाला हूं OnePlus 6 एवेंजर्स एडिशन 5 स्पेशल लोगों को। अगर आपको ये फोन जीतना है तो आपको 3 सिंपल चीजें करनी होगी। नंबर 1, इस वीडियो को शेयर करो। नंबर 2, इस वीडियो के साथ एक कैप्शन डालो और मुझे बताओ कि आपको ये फोन क्यों चाहिए। जितना ज्यादा कैप्शन यूनिक होगा, फनी होगा, इंटरेस्टिंग होगा, उसका ज्यादा चांस होगा फोन जीतने का। नंबर 3 एंड द मोस्ट इंपॉर्टेंट वन, आपको उस कैप्शन में एक हैशटैग यूज करना है, आशीष OnePlus 6 एवेंजर्स। इन 3 सिंपल स्टेप्स को फॉलो करो और मौका पाओ OnePlus 6 एवेंजर्स एडिशन जीतने का। अरे जल्दी जाओ, सिर्फ 5 है, 5 लकी विनर्स को मिलेगा। क्या टाइम पास करो, जाओ शेयर करो, जाओ।